तुलसी इम्यूनिटी के लिए अच्छी है। उसके लिए मैं आपको छोटा-सा काढ़ा बताती हूँ। काढ़ा आप उसको अपने घर पे आसानी से बना सकते हैं क्योंकि हमारे घर पे सारी चीज़ें आज के टाइम पे उपलब्ध होती हैं। 2 काली मिर्च, 2 लौंग, तुलसी के कुछ पत्ते, 1 दालचीनी और थोड़ा-सा अदरक का टुकड़ा। आप इसको 1 ग्लास पानी में उबालिए। उबालने के बाद जब ये आधा रह जाए, आधा रहने के बाद आप इसको छान लीजिए। अगर आप इसको ऐसे नहीं ले सकते तो इसमें थोड़ा-सा आप शहद मिला लीजिए। शहद मिलाने के बाद आप इसको सिप-सिप करके पीजिए। जो भी आपको ये फ्लू होता है, जो भी आपको ये फ़ीवर है, इन्फेक्शन है किसी भी तरह का, आप इसमें ये बहुत ज़्यादा असरदार होगा। आपकी नाक बंद है, खाँसी आपको बहुत ज़्यादा है, आपको इसमें भी ये बहुत ज़्यादा आराम देगी।